आपका DVR CP प्लस का, तो उसको आप जो है उसकी बीप की अलर्ट, यानी कि आपका जो हार्ड डिस्क का एरर आया है, नेटवर्क का एरर आया है, तो उसकी जो बीप की अलर्ट है वो आपको बार बार आ रही है, तो उसको टोटली आपको ऑफ़ करना है। तो किस तरह से ऑफ़ कर सकते हैं मेरे इस वीडियो के साथ देखते रहिए। तो चलिए चलते हैं डेस्कटॉप की तरफ। को बजर की अलर्ट को ऑफ़ किया जाता है। तो जो आपका DVR बीप की साउंड दे रहा है, तो बीप की जो साउंड है वो उसको ऑफ़ करना है। ऑरेंज DVR के अंदर कहाँ से कर सकते हैं, तो सिंपली राइट क्लिक कीजिए, मेन्यू में जाइए। मेन्यू में जाने के बाद में आपको कैमरा, नेटवर्क, इवेंट में चले जाने के बाद में यहाँ पे आपको जो है अलार्म इनपुट, अलार्म आउटपुट, वीडियो डायरेक्शन, नीचे अब नॉर्मलिटी दिख रहा है। तो सिंपली यहाँ पे चले जाने के बाद में आपको जो है नो हार्ड डिस्क पे जो बीप का अलर्ट आ रहा है आपको, तो यहाँ पे आपका जो बजर है उसको ये ऑन रहेगा, तो सिंपली उसको ऑफ़ कर देना है आपको। यहाँ से सिंपली ऑफ़ कर देते हैं, यहाँ से सिंपली अप्लाई कर देते हैं। जो बीप का साउंड है आ रहा है तो बंद हो जाएगा।